हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टीम ए वाई। आई होप सब बढ़िया होंगे भाई। तो भाई आप लोग कहोगे इस आर्यन ने तीनों वीडियो में सेम ही कपड़े पहने हुए हैं। तो भाई ऐसा है, ये वाली वीडियो का जो इंट्रो है ना, वो रिकॉर्ड तो करा था बट उसमें ना पता नहीं माइक ऑफ रह गया, क्या चक्कर हुआ, उस वाले में साउंड नहीं आ रही, तो इसलिए उस वीडियो का इंट्रो वापस शूट कर रहा हूँ इस वाली वीडियो का। तो भाई हम इस वीडियो में जाने वाले हैं नायग्रा फॉल्स, फाइनली पहुँच गए हैं और आप लोगों को पूरा दिखाएंगे। हमने एक अपना टूर भी एक बुक करा है छोटा सा, उसमें 2-2.5 घंटे का टूर है वो, उसमें पूरा बताएंगे। तो आप लोगों को वो भी दिखाऊंगा, पूरा नायग्रा फॉल्स दिखाऊंगा बिल्कुल पास से, जितना पास से हो पाएगा ना इस वाली वीडियो में, बिल्कुल पास से देखोगे आप नायग्रा फॉल्स को। और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें दिखाएंगे रात का, कि रात में क्या होता है। वो वाली वीडियो तो ना भाई ज़रूर देखना, ज़रूर मज़े ना आ जाए ना तो बोलना मेरे को कि भाई सुंदर था या नहीं। तो आओ चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, रेडी वगैरह होते हैं, वीडियो देखो। इंट्रो तो डिलीट हो गया तो मेरे को तो पता ही है सब कुछ, तो आओ वीडियो को देखो, एंजॉय करो अच्छे से। ये पूरा चेक करके बता रहे हैं, टिकट वगैरह देख के, और फिर चलते हैं यहाँ से, होगा हमारा टूर स्टार्ट। और ये देखो आपको दिख रहा होगा, और एक तो ना वो कनाडा से मैंने सुना है ज़्यादा अच्छी दिखती है US के अकॉर्डिंग, मतलब कंपैरिजन में। तो देखते हैं कहाँ से बेटर है भाई, कनाडा तो जा नहीं सकते, वहीं से देखते हैं। और अभी देखते हैं, यहाँ पे सब वेट कर रहे हैं देखो बोट का, तो यहीं से पूरा टूर निकलेगा और बताते भी जाएंगे वो, आपको भी बताता हूँ जो जो वो बताएंगे। चलो वेट करते हैं और देखते हैं फिर। और ये सामने जो बिल्डिंग्स दिख रही हैं आपको, ये कनाडा है, और जहाँ मैं अभी खड़ा हूँ ये US है और वो कनाडा है। तो अभी पूरा बॉर्डर वगैरह भी सब देखेंगे, और यहीं से एक ब्रिज भी जाता है, वो शायद आपको दिख रहा हो वहाँ से, वो भी अभी दिखाऊंगा। तो वहाँ से वो सीधा कनाडा और US को कनेक्ट करते हैं, तो आप क्रॉस कर सकते हो। This is Niagara Falls State Park. It's actually the oldest state park in the US. It was established in 1885, so it's older than I am. So before it was a state park, it was actually all private land owned by factories, meaning that the factories were actually blocking the views of the waterfalls. And the only way you could view the waterfalls back in those days is if you were to trespass onto factory land. So the factories caught on to this, so they built giant fences blocking the views of the waterfalls. That way nobody would be able to see them. They built those fences, put tiny holes in the fences, and would charge people 25 cents to peek their eye through a tiny hole just to get a glimpse of Niagara Falls. So that 25 cents went up to 50 cents, 75 cents, finally got up to a dollar. Once it got up to a dollar, a landscape architect named Frederick Law Olmsted began the Free Niagara Movement, which bought back land from private factories and turned this into the very first state park in the country. Ooh. You guys know what the very first national park was? Yellowstone. Did somebody say Yellowstone? Yeah, it was Yellowstone. Sometimes it will be like, nobody will say it. I'll be like, did somebody say Yellowstone? They'll be like, oh yeah, I did. No, you definitely did not. Anyways, you guys might be asking, what's all the commotion back there? There's a crane back there. Is that a crane? So it's like a mechanical crane. Not to be confused with the aquatic bird species. That's my message. So they're actually building a new visitor center. It's going to be a $46 million visitor center. So expensive, obviously. Yeah, I actually just bought it last week with my Bitcoin. Okay, I can't afford it right now. So anyways, I did not buy it. Anyway, so they're going to build it, $46 million, kind of crazy. But we'll make our way up this way, then make our way around up to the boat. So, as we're going up this way, you guys might have heard there's been lots of daredevils who attempt going over the fall. So people who would attempt going over in a barrel, jet skis, bunch of crazy stuff. The very first person to attempt going over the falls was a 63-year-old woman named Annie Taylor, and she went over in 1901. So she was a retired school teacher. She was like, you know what? I want to do something more exciting with my life. So she came to Niagara Falls with her pet cat. The first day she was here, she sent her cat over the falls in a barrel just to make sure it was safe. So the cat goes over the falls. It survived.
So she's like, okay, it's safe. I can do it. So the very next day, for her 63rd birthday, Annie Taylor and the cat both get together in the barrel. They both went over the fall together, and they both survived. So she was the first person to survive going over the falls in the barrel. The cat was the first cat to survive going over the falls twice. So the cat began with 9 lives and was up with 7 at the end. Anyways, you guys might notice it says Olmsted 200. I know what you're thinking. I just heard that name. So that's Frederick Law Olmsted, the landscape architect of this park. It's his 200th birthday this year. He's not alive anymore. Okay, so we'll make your list. And if you guys heard of Olmsted, you guys know which other park he designed? No. You guys know which other park Olmsted designed? भाई आई होप आप लोगों को समझ आ रहा होगा, वो भाई पूरा टूर दे रहे हैं, बता रहे हैं, और बेटर है मेरे से ज़्यादा अच्छा वो ही बोले हैं तो बेटर होगा। तो अब भाई चलते हैं सीधा, उन्होंने जो पीछे बताया थोड़ा बहुत बताता हूँ। जो नाइग्रा फॉल्स का एक तो ये विजिटर सेंटर बन रहा है $46 मिलियन का, और बाकी उन्होंने ये बताया कि नाइग्रा फॉल्स किसने क्रॉस करी थी, क्या था, बाकी कुछ और इंटरेस्टिंग दिखता है तो बनाता हूँ, बाकी ये व्लॉग नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो भाई हम आ गए हैं एक ब्रिज से पे, और देखते हैं यहाँ से थोड़ी सी अभी आपको एक झलक दिखाऊंगा। थोड़ा सा देख लो, ज्यादा नहीं देखेंगे। तो भाई ब्रिज वगैरह है यहाँ पे, और ये नीचे वहाँ से बोट जा रही है। ये ब्रिज है देखो भाई, जो कैंडो कनेक्ट कर रहा है, और वहाँ पे देखो आपको गाड़ियाँ खड़ी दिख जाएंगी, रुकी हुई है, वो पूरी चेकिंग वगैरह होती है वहाँ पे। और ये इस साइड ये सारा US है, और उस साइड ये पूरा कैनेडा है। तो भाई हम लोग आ गए हैं लिफ्ट से नीचे उतर के, और मुँह पे ना थोड़ी थोड़ी पानी की वो आ रही है, बौछार सी, बूंदे सी। और ये देखो सीन, आओ नीचे चल के दिखाता हूँ थोड़ा सा। तो भाई अब आ गए हैं यहाँ पे और थोड़ा सा नीचे, और यहाँ पे मिल रही है पॉलिथीन सी, ताकि जिससे कि भीगे ना। थैंक यू। और भाई ये मिल गई है, ये पहनने के लिए मिल गई है। और ये ब्रिज देखो, ये रही बोट, आओ चलते हैं थोड़ा और नीचे, इसको पहनना भी है, अभी पहनते हैं फिर मिलते हैं। वही ये पहन लिए पन्नी सी, और अब चलते हैं आगे और देखते हैं। ये देखो पानी की थोड़ी थोड़ी सी वो आ रही है, ड्रॉपलेट सी, और अभी एक बार शायद से हम वहाँ ऊपर भी जाएंगे। वो देखो वो वाली जो बोट है ना, वो कनाडा की है। तो देखो मतलब क्या सही चीज़ है, दोनों कंट्रीज की बोट से अच्छा चलते हैं। और हम चल के बैठेंगे ऊपर, नीचे तो नहीं, ऊपर दिखना चाहिए सही, ऊपर से बढ़िया व्यू दिखेगा। तो आओ ऊपर चलते हैं। और ये भाई तंबूरा सा पहना दिया, कैसा लग रहा है, कहो नाइस हर बार की तरह। हिंदी बोल लो, हिंदी नहीं आती। तो चलो भाई ऊपर चलते हैं। अब ये देखो वो कनाडा की है उस साइड, और इस साइड ये US की है। और हवा देखो भाई कितनी तेज चल रही है, आई होप मेरी आवाज आ रही हो, बाल बाल तो सब बिगड़ गए। हवा चलते हैं जल्दी से ऊपर, पहुंच गए बिल्कुल सामने, नाइग्रा फॉल्स है, और पानी की बूंदें आ रही हैं। आओ 3 2 1। आई होप सबको दिख रही होगी, वो देखो तुझे, और उस साइड वो है कनाडा की, वो देखो वो कनाडा की चल रही है। और ये रही नाइग्रा फॉल्स, इतनी देर ट्रैवल करने के बाद 30-35 घंटे फाइनली हमें देखने को मिली, और बहुत ही अलग ही लग रही है भाई ये।
अभी देखो और पास जाते हैं फिर आप लोगों को दिखाते हैं। तो भाई बोट चल पड़ी है और ये देखो नाइग्रा फॉल्स फाइनली, और पास से चल के दिखा दो। तो भाई ये रही नाइग्रा फॉल्स, आई होप मेरी आवाज आ रही है, और आवाज नहीं आ रही तो भाई व्यू एंजॉय कर लेना बस। ओए होए वो देखो लोग वहां से चल के जा रहे हैं, हम भी जाएंगे वहां से अभी बाद में वहां ऊपर, बट अभी ये देखो बहुत तेज हवा चल रही है यहाँ पे और पानी अलग आ रहा है। ओए होए वो वहां पे हेलीकॉप्टर से दिखा रहे हैं ऊपर, और ये आप लोग देखो देखो भाई कुछ दिख ही नहीं रहा। देखो इधर से भाई एपिक सीन है ये तो। फोन पूरा भीग चुका है और पानी के साथ मैं भी पूरा भीग चुका हूँ। ओ तेरी भाई ये देखो पता नहीं भाई कैमरा जस्टिस कर रहा है नहीं कर रहा, बट देखो Thank you.
भाई हम आ गए हैं इस ब्रिज के नीचे। इस साइड है यूएस, इस साइड है कनाडा, ये देखो दोनों को कनेक्ट कर रहा है। और पीछे गई नाइग्रा फॉल्स और पूरे भीग चुके हैं भाई, देख लो। और वो देखो, ये देखो, ये रहा बॉर्डर। इस साइड है कनाडा का झंडा लेफ्ट में और राइट में यूएस का। ये देखो और ये 20 फ्लोर की लिफ्ट है, जितने हम नीचे आए थे तो समझ लो 20 फ्लोर लंबी है। और अब यहाँ से उतरेंगे वापस और फिर जाएंगे वहाँ पे ऊपर और वहाँ से और पास से दिखाएंगे कितना पास से हो पाएगा। तो भाई बोट से उतर के आ गए हैं नीचे और अब चढ़ रहे हैं वो सीढ़ियों पर वहाँ और कर देते हैं इसको भी बाय बाय फाइनल बार। और भाई एक बहुत बड़ी दिक्कत हो गई है कि मेरा फ़ोन चार्ज, फ़ोन बच रहा है सिर्फ 5%। बट भाई अमेजिंग जगह थी, बहुत ही अलग ही, शायद वर्ड्स नहीं है इसके बताने के। बट चलो देखते हैं भाई, जितना रिकॉर्ड हो पाएगा, नहीं तो देखता हूँ दूसरे वाले फ़ोन से रिकॉर्ड कर पाऊँगा तो। बट ये तो दिखाई दिया भाई। अब आ गए हैं इन सीढ़ियों पे वापस और वो देखो नाइग्रा फॉल्स। और भाई अब देखते रहना, अब मैं बोलूँगा नहीं क्योंकि पूरा पानी आ रहा है भाई ऊपर, बस सीन देखते रहो। अब चलेंगे जितना पास हो पाएगा नाइग्रा फॉल के उतना पास चलते हैं। और ये देखो सोहन जान दे क्यों अखा ने पर क्यों गल चो लाने नु फिर जो हथी गलियां अलग। You made this? ਛੱਡ ਗੁੱਸਾ ਹੁਣ ਜਾਣ ਦੇ ਕਿਉਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਪਰ ਕਿਉਂ ਗਲ ਚੋਂ ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦੀਏ ਜੋ ਹੱਥੀ ਗਾਨੀਆਂ ਮਨ ਕਿਉਂ ਬੁਲਾ ਮੈਂ ਚੁੱਕਿਆ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਤੇ ਦੱਸ। ਤੋ ਸਿੱਧਾ ਇੱਕਦਮ ਸੇ ਚੇਂਜ ਨਾਇਗਰਾ ਫਾਲ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਦਿਖ ਰਹਾ ਹੂੰ ਵੋ ਵੀ ਲੌਬੀ ਮੈਂ ਹੋਟਲ ਕੀ। ਤੋ ਵਹਾਂ ਸੇ ਆ ਗਏ ਥੇ ਔਰ ਮੇਰਾ ਫੋਨ ਚਾਰਜ ਨਹੀਂ ਥਾ ਜੈਸੇ ਮੈਨੇ ਬਤਾਇਆ ਥਾ। ਤੋ बैटरी हो गई थी डेड और हम आ गए थे होटल वगैरह। और एक आधा सीन और हो गया था बीच में, तो मूड ख़राब हो गया था भाई पूछो मत। मेरा माइक का ना कनेक्टर गिर गया था, तो शुक्र है भगवान का वो मिला। तो बस होटल आ गए थे अब, और अब जो नेक्स्ट वीडियो आएगी ना वो आएगी नाइट शो वाली नाइग्रा फॉल्स की। तो मेरे को भी भाई बहुत एक्साइटमेंट है वो देखने की। तो आओ इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आई होप अच्छा लगा होगा आपको जो शॉर्ट्स मैंने लिए नाइग्रा फॉल के। और भाई ज़रूर आना चाहिए एक बार तो अपनी लाइफ में, ज़रूर मैं तो ये कहूँगा एक बार ज़रूर आना देखने। अलग मतलब अलग ही फॉल है, फॉल्स है क्योंकि एक फॉल नहीं है वहाँ पे, तीन फॉल्स हैं इसलिए उसको नाइग्रा फॉल्स कहते हैं। तो बस चलते हैं अब, रेडी वगैरह होते हैं दूसरी वीडियो के लिए नाइट वाली। तो निकलते हैं और ये लास्ट डे है बस, कल निकलना है हमें। तो भाई चलो बिना टाइम वेस्ट करे मिलते हैं अगली वीडियो में। तो आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी तो भाई लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर ज़रूर कर देना भाई वीडियो को। चलो भाई सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो। जय बाबा जी। गिड़ी लावा चोरो महंगी महंगी कारा में आना चावा तेरे हुसन के जाड़ा में।